हाय फ्रेंड। तो मैं आपके लिए स्टूडियो मास्टर का 2.0 एम्पलीफायर लेके आया है, पी सीरीज। देख सकते हो आप, इसमें फॉल्ट क्या था, एम्पलीफायर ऑन था बट क्या हो रहा था, इसमें पूरा साउंड खोलने पे भी लिमिटर की लाइट ज़्यादा जल रही थी और साउंड कम आ रहा था और साउंड फटे फटे टाइप आ रहा था। तो मैंने इसकी कैसे प्रॉब्लम सॉल्व किया, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो देख सकते हो अभी मशीन मैंने चालू कर रखी है, ये देखो। देखो ये मशीन, इसका म्यूट हट गया है दोनों चैनल का। तो इसकी प्रॉब्लम मैंने कैसे सॉल्व किया, मैं आपको यही बताना चाहता हूँ। तो देख सकते हो आप, मैंने इसकी प्रॉब्लम सबके पहले मैंने क्या चेक किया, इस पर ड्राई वोल्टेज चेक किया, ड्राई वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं। तो ड्राई वोल्टेज बन रहे थे बराबर। इसमें साउंड के लेवल के हिसाब से इसके ड्राई वोल्टेज बढ़ते हैं। अगर आप कभी चार्ज चेक करते हो तो आपको ये जानकारी रहना ज़रूरी है, क्योंकि इसके साउंड के लेवल के हिसाब से इसके ड्राई वोल्टेज बढ़ते हैं। नहीं तो अगर मशीन ऐसी जीरो वैल्यूम में है तो इसमें थोड़े से मिली वोल्ट आते, ज़्यादा नहीं आते, थोड़े ही आते, 50 के लग 50 से भी कम आते। तो आपको ये एक जानकारी पता चल गई कि इसकी ड्राई वोल्टेज साउंड के लेवल पे बढ़ते। फिर मैंने चेक किया कि इसके ये वाले फ्यूज ओपन तो नहीं है। अगर इधर से हाई वोल्टेज नहीं जाएंगी इधर, तो तब भी वैसी दिक्कत बन सकती है। तो मैंने चेक किया तो ये सारे फ्यूज ओके है, चारों फ्यूज दोनों चैनल में सेम प्रॉब्लम था। फिर इसके बाद मैंने क्या चेक किया कि इसके प्रीसेट देखा, तो प्रीसेट में भी वो कोई दिक्कत नहीं थी। तभी मैंने नए डाल दिया, इसलिए कि होंगी दिक्कत तो हट जाएंगी। तो नए डाल दिया इसमें, तभी कुछ नहीं हुआ। तो मैंने देखा कि इसका जो, ये देख सकते हो R43 नंबर का जो रेजिस्टेंस है, देख लो आप एक बार, मैं आपको इसको जूम करा के दिखा देता हूँ। ये देखो, आपको ये मालूम रहना चाहिए क्योंकि इसमें इसके प्रिंट पर कुछ लिखा हुआ नहीं होता स्टूडियो मास्टर के। ये देख सकते हो R43, ये उसका रेजिस्टेंस का जहाँ पर लगता है उसका वो रेजिस्टेंस का नंबर नहीं है, वो R43 वो जगह का नंबर है, यानी उस जगह वो रेजिस्टेंस लगाना, इस लिस्ट बनाना होता है कि कौन से जगह पर कौन सा रेजिस्टेंस है। तो इसका प्रिंट पे पीसीबी पे रेजिस्टेंस की वैल्यू लिखी नहीं होती, तो अपने को पता करना पड़ता है दूसरे पीसीबी में देख के। तो मैंने क्या किया, इसका एक जोन तो इसमें किसी मिस्त्री ने क्या किया था, ये जो R43 नंबर का रेजिस्टेंस है यहाँ पर लगता है 5.6 किलो ओम, यानी 5.6 के का रेजिस्टेंस लगता है, और यहाँ पर भी सेम वही। तो किसी मिस्त्री ने इसमें 560 ओम्स का रेजिस्टेंस लगाया था। तो इससे प्रॉब्लम जल्दी समझ में नहीं आ रही थी। प्रॉब्लम बहुत बारीक थी, बहुत छोटी प्रॉब्लम थी, लेकिन समझ में नहीं आ रही थी। यहाँ 560 ओम्स का लगाया था, तो दिखने में सेम ही दिख रहा था, तो अपन ने उतना ध्यान नहीं दिए थे उस पर। फिर अचानक मैंने दूसरे पीसीबी में देखा, मेरे पास और एक मॉड्यूल पड़ा हुआ है जो मैं उसमें से बराबर पता करता हूँ कि कौन से जगह पे कौन सा रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो मैंने उसमें देखा
तो उसमें मेरे को 5.6 किलो ओम्स का रेजिस्टेंस दिखा। तो मैं बोला इसमें, फिर इसका कलर कोड मैंने देखा तो ये 560 ओम दिखाया। तो फिर मैंने यहाँ 5.6 किलो ओम्स लगाया तो ये चैनल का साउंड इंक्रीज हो गया। अचानक से साउंड पूरा खुल गया, यानी साउंड पहले ऐसा आ गया। तो फिर मैंने फिर सेम ये वाले भी चैनल में 5.6 ओम्स किलो ओम्स लगा दिया, तो इसका भी चैनल बढ़ गया। तो इस तरह मैंने इसकी प्रॉब्लम सॉल्व किया। दोस्तों ये प्रॉब्लम तो काफ़ी छोटी है, लेकिन ऐसे ही प्रॉब्लम आपको मालूम रहना चाहिए, क्योंकि ये जो बहुत बारीक प्रॉब्लम है ये हर कोई नहीं बताता। नहीं, किसी के मन में ये आ रहा होगा कि इतनी छोटी सी प्रॉब्लम है, छोटी छोटी प्रॉब्लम काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाती है। तो आपको ध्यान देना है इस तरह। ये भी रेजिस्टेंस, अगर आपकी भी मशीन का आवाज़ बैठ गया है तो आप ये रेजिस्टेंस को चेक कर सकते हो। यहाँ पर 5 पॉइंट ये देख सकते हो, कलर कोड देख लीजिए आप। 5.6 किलो ओम्स रेजिस्टेंस लगता है और किसी मिस्त्री ने 560 ओम्स लगा दिया था। तो आप ऐसी गलती ना करें। अगर आप कोई मिस्त्री भी देख रहा हो तो उससे भी ऐसी गलती ना करें, नहीं तो क्या होता है, आवाज़ दब जाती है और जल्दी से पता नहीं चलता ऐसी प्रॉब्लम का। काफ़ी गौर से देखना पड़ता है, तब मालूम चलता है। मेरा ध्यान ही नहीं जा रहा था इसके ऊपर, फिर मैंने देखा काफ़ी गौर से, फिर मालूम चला कि मुझे ये रेजिस्टेंस गलत लगा हुआ है। इसकी इतने से छोटे से इसके लिए बहुत दिक्कत जाती है। ये काफ़ी दो टेक्नीशियनों के पास से उठ के आई ये मशीन, तब मैंने बना दिया उसको। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना। फिर मिलता हूँ ऐसे वीडियो से। आप फिर से एक बार देख लें, ये रेजिस्टेंस की जगह है R43, यहाँ लगता है 5.6 किलो ओम्स। आप लिख के रख सकते हो या कहीं फ़ोटो लेकर रख दो। थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।